له فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له ولا شريك له ولا مثيل له ونشهد ان سيدنا وصنعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت فيكم معلما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت فيكم لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زوجان محترم استيج بالتشريف فرما علماء الله آج ہماری اور آپ کی مجلس اس ذات پاک ذات بابرکات کی نسبت سے ہے کہ جن کے متعلق یہ ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی نہ ہوتی تو دنیا ہی وجود میں نہ آتی اگر کہ بے لفظ ہی حدیث نہیں معنوی طور پر موجود ہے لولا کلما خلقت الافلاک اگر آپ نہ ہوتے نہ یہ زمین ہوتی نہ آسمان ہوتا تو گویا اللہ جل شانہ نے آپ ہی کے لیے ایک دنیا کو وجود بخشا یہ دنیا وجود میں آئی تو آپ کی وجہ سے آئی تو اس ذات گرامی اس ذات گرامی کو اللہ نے دنیا میں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے صف میں سب سے پہلے وجود بخشا لیکن دنیا میں سب سے آخر رکھی تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا سے تشریف لے گئے تو ہمارے نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اور ہر ایک نبی نے آپ کے آنے کی بشارت دی خوشخبری دی گئی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تمام نبیوں نے اس بات کی بشارت دی گئی کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے چنانچہ تورات کے اندر موجود زبور کے اندر موجود انجیل کے اندر موجود تمام کتابوں کے اندر جب ہر ایک نبی نے بشارت دی چنانچہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نوید مسلم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی اللہ کی بارگاہ دعا کی تھی وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ مِنْ ذُرِّيَّتِي اللہ اللہ جل شانہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا امتحان لیا مختلف طریقوں سے امتحان لیا اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تمام امتحانات میں کامیاب ہو گئے
देखिए कैसा इम्तिहान था कि बेटे के लड़कों माँ कुर्बानी की, बेटे को लेटा दिया छुरी चला, छुरी काम नहीं कर रही है, बार बार छुरी चला रही काम नहीं कर रही है। तो गोया हज इब्राहिम अली सलात व सलाम ने छुरी से कहा क्या वो किया था, तो अल्लाह ने छुरी को जबान अल्लाह जिससे चाहे बोलवा दे, तो छुरी बोल करती है अरे अल्लाह के नबी आपको अल्लाह ने एक मरतबा हुक्म दिया कि बेटे को जबा करो, अब अल्लाह का हुक्म नजर आने के लिए बेटे को लिटा दिया छुरी चला रहे हैं। अब मुझ पर हुक्म आ रहा खबर न इस्माइल का जरूर पर नुकसान हो जाए तो मैं कैसे काट सकता। इतने में अल्लाह की तरफ से निदा आती है कल सब तब तक का इब्राहिम, इब्राहिम जो मैंने आपको ख्वाब में हुक्म दिया था आपने उसको पूरा कर दिया। ये इम्तिहान इस तरह के सब तरह के इम्तिहान हैं। तो हजरत इब्राहिम अली सलात व सलाम इम्तिहान में कामयाबी मिली, अरे इम्तिहान में कामयाबी मिलती है और अव्वल दर्जे में कामयाबी मिलती है, फर्स्ट पोजीशन हासिल की जाती है तो इनाम मिलता है, स्कूल हो कॉलेज हो मदारिस हो इनाम दिया जाता है। तो हजरत इब्राहिम अली सलात व सलाम को कामयाबी मिली तो अल्लाह ने इनाम से नवाजा, इनाम कैसा इनाम था, قال إني جاعلك للناس إماما، إبراهيم मैं आपको पूरी इंसानियत का पेशवा हूं, पूरी इंसानियत इन्नी जाहिलुक लिन्नास इमाम, इब्राहिम पूरी इंसानियत का इमाम, पूरी इंसानियत का सरबरा, पूरी इंसानियत का पेशवा बना। नबी थे अधेनु कल नबी थे तो फौरन जहन में बात आई कि ये दुआ की कबूलियत का वक्त है, चुनाचे फौरन दुआ वन कौला मिन ज़ुर्रियती ऐ अल्लाह ये जो मकाम आपने मुझे बख्शा है, ऐ अल्लाह ये मकाम मेरी औलाद को क्या था, मेरा औलाद क्या था, मिन ज़ुर्रियत मेरा औलाद क्या था, चुनाचे अल्लाह जल्ला शान भूली दो बेटे दिए, एक हजरत इस्माइल अलैहि सलात व सलाम, एक हजरत इसहाक अलैहि सलात व सलाम, दोनों नबी हजरत इसहाक भी नबी और इस्माइल अलैहि सलाम भी नबी, तो इसहाक अलैहि सलाम भी नबी दुआ कबूल हो गई, मेरे औलाद को भी नबी बनाया पेशवा बनाया, तो इसहाक अलैहि सलाम भी नबी हजरत इस्माइल अलैहि सलात व सलाम भी नबी। हजरात मुफस्सरीन ने लिखा है कि तन्हा हजरत इब्राहिम अली सलात व सलाम के औलाद में 4000 अंबिया कराम है, ये दुआ की कबूलियत। और हजरत इस्माइल अली सलात व सलाम ये भी अल्लाह के नबी है और ये जबीहुल्लाह है जिनको जबा कर रहे थे, तो अल्लाह ने उनकी जगह जन्नत से जानवर भेज दिया। और हजरत इस्माइल अली सलात व सलाम ही के औलाद में है हम सब के नबी नबी आखिर जमा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये है हजरत इस्माइल सलात व सलाम का। तो हजरत इब्राहिम अली सलाम दुआ की थी हमें कॉल ऑन में जो किए अल्लाह जो गया और ला इलाहा इल्लल्लाह ज़ालिम मेरे नजदीक जालिमों की दुआ कबूल नहीं होती, पर आपका माशाल्लाह मेरे खलील है, मेरे महबूब है, मेरे दोस्त है, तो दोस्त की बात कैसे रद्द की जा सकती। तो हजरत मूसा अलैहि सलात हजरत इब्राहिम अलैहि सलात व सलाम कहते हैं इब्राहिम खलीलुल्लाह, इब्राहिम अल्लाह के खलील है, तो खलीलुल्लाह की दुआ है। और हजरत ईसा अलैहि सलात व सलाम की खुशखबरी है, वही قال عيسى ابن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد
इब्राहिम ईसा अपने कौम के पास जाकर फरमाते हैं, ऐ बनी इसराइल, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह की तरफ से नबी बनाकर भेजा गया, रसूल बनाकर भेजा गया, और इस हैसियत से कि मुझसे पहले जितने अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए, मैं सबकी तस्दीक करता हूँ कि सब के सब नबी बरहक थे, उनके पास किताबें थी वो किताबें बरहक थी, और मैं खुशखबरी सुनाने के लिए आया हूँ, बशारत सुनाने के लिए आया हूँ कि मेरे बाद नबी आखिरुज़्ज़मान आएंगे, उनका नाम अहमद। तो भैया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका नाम अल्लाह अल्लाह मुतअल्लिम फरमा अहमद, अल्लाह ने अहमद रखा और दादा अब्दुल मुत्तलिब ने मोहम्मद मोहम्मद रखा। मोहम्मद के माने होते हैं जिनकी सबसे ज्यादा तारीफ की गई, जिनकी तारीफ की गई, तो तारीफ की गई आज ही तारीफ की जाएगी मोहम्मद, उसे कहते हैं जिनकी तारीफ, जिनकी बड़ाई बयान की जाती है, इनकी अच्छाई बयान की जाए। जान के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उन्ज़ुर कैफा كيف صنع الله عز وجل منا من شتمة الكفار فإنهم يشتمون مذمما وأنا محمد. لو قدر دیکھو تو صحیح، غور کرو تو صحیح کہ اللہ رب العزت نے مجھے کافروں کے گالیوں سے کیسے محفوظ، یہ لوگ مذمم کہہ کر مذمم کو گالی دیتا ہے، تو میں تو محمد، میں تو محمد، یہ کافر दुश्मनी में वो मुजम्मम यानी जिसकी मुजम्मत बयान की गई, जिनकी बुराई बयान की गई, तो जाहिर है कि अल्लाह तारीफ कर रहा है, पूरी दुनिया तारीफ कर रही है, अंबियाए किराम तारीफ कर रहे हैं, और ये नालायक कहते हैं मुजम्मम, तो जाहिर है कि मुजम्मम कहकर वही जात पर बेअसर, मैं तो मोहम्मद इन्हीं मोहम्मद ये समूह ना मुजम्मम, ये लोग मुजम्मम को बुरा भला कहते हैं, मैं तो मोहम्मद ये मोहम्मद है। अहमद सबसे ज्यादा तारीफ करने वाला है, सबसे ज्यादा तारीफ करने वाला जाहिर अल्लाह की तारीफ जिस जितनी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है किसी ने, और किस क्या लग है अल्लाह मैं इन्नी उसने आले नमाज ने कहा नफसी अल्लाहनी अहमदुल्लाह अहमदुका कमा अहमदता अला नफसी, ए रब्बी जलाल मैं तेरी तारीफ करता हूं और मेरी क्या मिजाज में तेरी तारीफ करूं, लेकिन उसी अल्फाज में उन्हीं अल्फाज के साथ अल्लाह में तेरी तारीफ करता हूं जिन अल्फाज तूने खुद अपनी तारीफ रब्बे जुल्जलाल ने खुद अपनी तारीफ बयान अपने अपनी अहमियत को बयान किया किबरियाई को बयान किया, रब्बे जुल्जलाल मैं उसी तरह तेरी किबरियाई को बयान करता हूं, तेरी अजमत को बयान करता हूँ, तेरी तकद्दस को बयान करता हूँ। जाहिर है हम इंसान अल्लाह की तारीफ भला कैसे कर सकते, कैसे कर सकते हैं, अल्लाह की नेमतें बेशुमार हैं और हमारी जबान के तो किसी आरिफ बिल्ला ने फरमाया तेरा शुक्र क्यों कर जरूर परवर दिया जबान एक नेमतें बेशुमार जमा हमारी एक है अल्लाह की नेमतें बेशुमार बेशुमार नेमतें हैं, ऐसी नेमतें हैं खुद अपनी जात पर गौर करेंगे बेशुमार नेमतें जाहिर हो जाएंगी, वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून हमने हमारी निशानियां खुद तुम्हारी जात के अंदर रख दी है, क्या तुम उस पर गौर नहीं करते, उस पर गौर नहीं करते। दूसरे फरमान क्या हमने इंसान की दुआ के इंसान की दुआ की नहीं ये नमाज दुआ की निशान जबान दी है दो होंठ दिए थे इन्हीं चीजों पर गौर कर लिया जाए हम अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं कर सकते, नेमतों का शुक्र नहीं कर सकते, अगर होंठ ना हो हम खा नहीं सकते पी नहीं सकते जबान ना हो बोल नहीं सकते,
زبان نہ ہو اپنی معافی ضمیر کو دوسروں کے سامنے بیان نہیں کر سکتا, زبان نہ ہو اپنی بات دوسروں کو بتا نہیں سکتا, زبان نہ ہو اپنا دکھ دوسروں کے سامنے بیان نہیں کر سکتے, زبان نہ ہو قرآن اللہ کی تلاوت نہیں کر سکتے, زبان نہ ہو حدیث رسول پڑھ نہیں سکتے. معلوم ہے کہ اللہ نے زبان بھی دی, ہونٹ بھی دی, کان بھی دی, کان بھی ناک بھی آنکھ بھی دی, ذرے کے تمام نعمتیں بھی ہمارے پاس اللہ عطا کی ہیں, اگر انہی پر غور کی ہم نہ کر سکتے تو یہ اللہ کی ذات, اور ہم پر یہ سارے احسانات اللہ تعالیٰ ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان احسانات کو بیان فرما کر احسان ہی جتلایا, احسان جتلایا تو کس بات کا احسان جتلایا, احسان جتلایا کس بات کا احسان جتلایا, جب اللہ تعالیٰ انہی انسان میں سے ان پر ان کے سامنے رسول کو بھیجا ہے, اللہ تعالیٰ نے احسان جتایا نبی کے بھیجنے کا احسان جتایا, ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے, دنیا کی سرخروئی کے لیے, دنیا کی خیر کے لیے, آخرت کی نجات کے لیے, آخرت کے فلاح و بہبود کے لیے, حصول جنت کے لیے, جنت کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ہم نے تمہارے پاس نبی کو بھیجا. اگر نبی نہ آتے تو ظاہر ہے کہ نہ ہدایت ملتی, نہ اللہ کی رضا حاصل ہوتی, نہ جنت نصیب ہوتی. اسی لیے اللہ رب العزت نے احسان جتلایا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, احسان یا صلی اللہ علیہ وسلم کا اور آپ کی جیسن کا مسئلہ کہتا ہے, اب یہ کیا مسئلہ کہتا ہے, فرمایا اس بات فیہم رسول میں یتلو علیہم آیاتہ, کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی آیتوں کو تلاوت کر کر کے لوگوں کو بتا رہے, لوگوں کو پڑھا رہے ہیں, پڑھیے قرآن کریم, اس نما اوحی الیک من الکتاب, جو کتاب آپ پر نازل کی گئی اسے تلاوت کیجئے, تلاوت کرائیے, یعنی آپ کے واسطے سے اللہ تعالی نے پوری امت کو قرآن کریم پڑھنے اس کی تلاوت کرنے کی تعلیم کر, آیات کی تلاوت فرما کر, کیونکہ آپ کو معلم بنا کر بھیجا رہے, اس لیے معلم کی شان یہی ہے کہ معلم قرآن کریم کے الفاظ کو بتائے کہ قرآن کریم کس طرح پڑھا جاتا ہے, اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پڑھ کر سنا رہے ہیں, کیسے پڑھا جائے گا, کیسے من کیا جائے گا, کیسے اخفا کیا جائے گا, کیسے گنہ کیا جائے گا, کس ذہن کے ساتھ قرآن کریم کو پڑھا جائے گا. حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرأوا القرآن بلحون العرب, جس طرح عرب قرآن کریم کو پڑھتا ہے, عرب جس لہجے میں قرآن کریم کو پڑھتا ہے اسی لہجے میں قرآن کریم کو پڑھو, فرمایا اقرأوا القرآن ما يتمنى به العشاق, عاشقین جس طرح اس میں اپنے معشوق کے عشق میں آ کر شاعر گنگناتے ہیں, اس طرح اس طرح مت پڑھا کر, بلکہ قرآن کریم کے پڑھنے کا ذہن جو عربی ذہن ہے, عربی طریقہ ہے, عربی لہجہ ہے, اس لہجہ کے ساتھ قرآن کریم دلا, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی تلاوت کر کے بتائے. چنانچہ موقع پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظم قرآن کریم پڑھ رہے ہیں, کیا فرماتے ہیں, فرمایا قال یقرأ القرآن بینما قرأنی اقرأ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने कर सूरत की तिलावत कर रहे हैं, आयत करीमा की तिलावत कर रहे हैं और उसके अलावा है जो तरीका मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, चुनांचे मैं उनको पकड़ कर ले आया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार, गर्दन में चादर डाल दी और चादर को मरोड़ लिया है और चादर को लेकर आपके सामने पेश कर अल्लाह के रसूल इन्नहु यक्रौ कुरान अगर व अखरानी अखरातनी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शख्स फला सूरत को फला आयत को इस तरह कर रहे हैं उसके खिलाफ है जिस तरह आपने मुझे पढ़ाया मैं अल्लाह का कनी था, अब मैं इसको छोड़ दो फिर बात करो, तो छोड़ दिया आजाद कर दिया नौ कर्दम से चादर हटा दी, अब फरमाते हैं पढ़ो तुम किस तरह पढ़ते थे, उन्होंने पढ़ा मैं फरमाते हैं फैना वो पढ़ा मा पढ़ा फिर सलाह उसी तरह पढ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिस तरह नमाज में आप पढ़ रहे थे उसने पढ़कर सुना दी, फिर मुझसे फरमाया आपने फरमाया हकदा उनसिलत इसी तरह पढ़ा है, फिर है तो मुझसे फरमाया तुम पढ़ो है तुम अपने पढ़ा तो दूसरे तरीके से पढ़ा सुना है पैदा इसी तरह ना थी फिर ना है अमर अल्लाह ताला ने इस कुरान करीम को पढ़ने के लिए साफ तरीके बयान करना दिए अब जो आसान होकर तब रहूँ मानते हैं तुम्हारे लिए पढ़ना आसान हो उसको पढ़ो, तो यह आपने तालीम दी आपने दस दिया है कि कुरान करीम इस तरह पढ़ा जाएगा कुरान करीम इस तरह पढ़ा जाएगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम के पढ़ने का दस तरीका बता दिया दस बता दिया आपने तालीम का दे दी कि इस कुरान में आ जाए कि कुरान में आ जाए वही जकीन और साथ साथ क्या करते हैं सहाबाए किराम का तस्किया कर तस्किया फरमाते हैं क्यों तज़किया से बाद तब इबादत की दाद दे फिर दिल को साफ कर दिल साफ हो तब आया के रब्बानी की आ, के आकाम की तालीम की जाती है तब आया के रब्बानी बताई जाती है मकासिद बताए जाते हैं उसके असलाम बताए जाते हैं उसके आकाम बताए जाते हैं उसके रुमूस बताए जाते हैं मेरे दिल को साफ कर क्यों फरमाया कि अल-इल्म नूर मिन दुनिया अल्लाह का नूर अल्लाह का नूर है और नूर और जुल्मत दोनों चीज जमाने तो गुनाहों से जुल्मत पैदा होती है गुनाहों से तारीकी पैदा होती है इसलिए फरमाया कि नूर और जुल्मत दोनों चीज जमाने हो सकती है इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले सहाबाए किराम के दिलों से अकाइद की जुल्मत को निकाला आमाल की जुल्मत को निकाला अखलाक की जुल्मत को निकाला इन तमाम जुल्मतों को निकाल कर तब फिर कुरान करीम की पाए पहले उन किताब वाले को फिर किताब बता रहे हैं हिकमतें बता रहे हैं अहकाम बता रहे हैं किसकी ये हुक्म है इसे ये हुक्म जानो नहीं कुरान करीम समझने के लिए सिर्फ अरबी जान लेना काफी नहीं होता लुगात जान लेना काफी नहीं होता अगर कोई आदमी से लुगात के जरिए से कुरान करीम को समझना चाहे तो गलत करता है भटक जाए कुरान करीम को समझने के लिए उस्ताद की जरूरत होती है इसीलिए देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले मुअल्लिम बना कर भेजा फिर कुरान करीम को नाज़िल करना मानो के पहले मुअल्लिम तक किताब हो इससे पहले मुअल्लिम आए किताबियां यानी कि अंबिया इकराम अलैहि सल्लतु वसलाम ऐसे दुनिया में तशरीफ लाए जिनके पास किताब नहीं लेकिन वो आलिम बनकर आए तो मालूम यह हुआ कि किताब नहीं आई मुअल्लिम आए ऐसा होता है किताब सामने ना हो फिर मुअल्लिम पढ़ा ले अगर सिर्फ किताब रखी हुई मुअल्लिम ना हो तो बच्चा पढ़ेगा कैसे तो पढ़ाने वाला मौजूद इसीलिए कुरान करीम को समझने के लिए कुरान करीम को पढ़ने के लिए उस्ताद के सामने जामी तलमुस तय करना पड़ता है तब जाके कुरान करीम की फहम हासिल कुरान करीम का इल्म हासिल चुनाव की देखिए एक सहाबी है हजरत आदी इब्न हातिम रजी अल्लाह तआला सहाबे रसूल अरब दान है अरबी जबान है
آية الكريمة نازل في كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل حتى تقوموا. پہلے اس آیت کریمہ کے نازل ہونے سے پہلے پہلے اس امت میں صحیح کھانے کے دستور، جیسے یہودیوں کے یہاں، نصرانیوں کے یہاں آج جو روزہ رکھتے ہیں تو سہری نہیں کرتے، تو ہمارے روزے میں اور ان کے روزے میں فرق یہ ہے تو صحیح کر تو صحیح کر. اور آقا رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم کی، میں دس دیا ہے، فرمایا تسحر فإن في السحر برکۃ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دس دیا ہے، ہمیں تعلیم کی ہے سحری کر لیا کرو کہ سحری مانا ہے برکت، سحری برکت رکھی ہے. لیکن کیسی برکت رکھی ہے؟ ہمارا راستہ مشاہدہ ہے، سب مشاہدہ کر لیتے ہیں. اگر کسی دن آنکھ نہیں کھلی اور سحری نہیں کر سکے تو ظہر کی نماز کے بعد آپس میں تذکرہ ہوتا ہے، ہم نے سحری نہیں کی تذکرہ ہوئی ہے، پتہ نہیں ہوتا. اور جملہ کا روزہ جب کیا ہے، جملہ ہوتا ہے روزہ جب کیا ہے کمزوری بیان کی جاتی ہے، اور جب سحری کی ہوئی ہوتی ہے تو کوئی تذکرہ نہیں. اسی لیے آقا رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تصاحبوا فإن في السحر برکۃ، سحری کر لیا کرو کہ سحری میں اللہ نے بڑی برکت ہے، بڑی برکت ہے، اسے سحری کر لیا. تو سحری کرنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آقا اللہ جل شانہ نے حکم دی، پہلے روزہ رکھتے تھے سحری بھی، سحری نہیں کرتے یہود، نہیں کرتے نصارہ، نہیں کرتے. تو اسی طریقے سے شروع کے اندر ہمارے اسلامی طریقہ رہا تھا، لیکن سحری کھانے کا دستور کیسے ہوا اور اللہ جل شانہ نے کیسے حکم دیا اس کے پس منظر پر سن لے تو ہمارا دل بھی کثرت جائے گا. اور کیسے صحابہ کرام کس طرح بات پیش ہے، صحابی ہیں حضرت ہلال بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور ان صحابہ میں سے ہیں جن کی توبہ اللہ نے قبول فرمائی، ایمان قبول اللہ تعالی، اصلاح الذین خلقوا، قرآن کریم میں ان کی توبہ قبول کرنے کو بیان کر فرمایا حضرت امیہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ساتھ بات پیش آئی. مزدور قسم کے آدمی تھے، غریب صحابی تھے، ہوا یہ جن پر کچھ کام کر کے کھیتوں مزدوری کر کے آئے. اب جب آئے ایک افطار کا وقت آیا، بی بی سے پوچھتے ہیں کہ افطار کے لیے کچھ ہے، میں کہا کچھ نہیں بس دو کھجوریں رکھی. تو ایک کھجور سے حضرت ہلال نے افطار کیا، ایک سے بی بی نے افطار کیا. اب بتائیے دن بھر روزے سے ہو، محنت مزدوری کر کے آئے ہو، تو ایک کھجور سے کوئی جان بچتی، کوئی فائدہ، کوئی قوت ملتی ہے؟ آج دیکھیں ہمارے دسترخوان کتنی لگی ہوئی، کئی کئی کھجوریں ہوتی ہیں اور مختلف نعمتیں ہوتی ہیں. اللہ کا شکر کیجیے کہ آپ کے افطار میں، آپ کے دسترخوان میں اللہ نے کتنی نعمتیں دی. تو صحابی رسول نے ایک کھجور کھا کر افطار کر بس، اس کے بعد بھوک ہے، شدید بھوک ہے، تو بیوی نے حکم، بیوی نے اجازت مانگی، بیوی نے اجازت مانگی اگر آپ اجازت دیں تو آٹا ادھار لے کر آتی ہوں اور آپ کے روٹی بنے گی، اگر آپ چیز ادھر لے کر پیسہ ملے گا قیمت ادا کر. بیوی جاتی ہے اور آٹا ادھار کر لے آتی ہے، آٹا گوندنا، روٹی بنتے وقت لگ جاتا ہے، روٹی بنائی اور بنا کر لے آئے تو دیکھا شوہر سو ہے، تھکاوٹ مل جاتی ہے، تھک گئے، نیند آ گئی. اب وہ بی روٹی لے کر کھڑی ہوئی، جگہ بھی نہیں پا رہی تھی کہ تھکے ہوئے تھے، پریشان حال میں آ کر سوئے ہیں، میں جگاؤں تو کیسے جگاؤں، نہیں جگاتے، روٹی رکھ دیتی تھی، تو دماغ مشغول ہو جاتی ہے، شدت بھوک سے آنکھ کھلتی ہے،
भूख तेजी से शिद्दत से आंख खुल जाती है, लेकिन क्योंकि सोने के बाद दोबारा खाने पीने की इजाजत नहीं थी, लिखा है भूख से बेहाल है लेकिन रब्बे कायनात की तरफ से इजाजत नहीं है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी खाने की तालीम नहीं मिली है, लिखा है। उसी रात में फिर उतर गए, जब दिन के 9-10 बजे थे तो भूख वजह से दसी आती है, आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। यही बीवी है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में हाजिर होती है, अल्लाह के रसूल मेरा शवर हिलाल है, हिलाल उमैया है, अल्लाह के रसूल रसूल अब क्या करूं, उनकी हालत ऐसी हो रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतजार इलाही में है, हम ताला की तरफ से कोई हुक्म ना जाए, इतने में आप पर वही की कैफियत जारी होती है। आयत नाज़िल हुई, कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुम الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر। आयत करीबन उस सहाबी की परेशानी पर, एक सहाबी की दिक्कत पर, एक सहाबी की दुश्वारी पर पूरी उम्मत के लिए आसानी पैदा हो जाए, पूरी उम्मत के लिए आसानी पैदा हो। फरमाया अब खाओ पियो, कब तक? जब तक के सुबह की सफेद धारी जाहिर ना हो जाए, उससे पहले खाओ। इसको सुबह सादिक कहते हैं, सुबह सादिक से पहले खाओ पियो, उसमें कोई मजाकता नहीं, खाओ पियो। अब अल्लाह ने इजाजत दी, अब अल्लाह तआला ने इजाजत दे दी, अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की इजाजत पर फरमा तसहरू सहरी किया करो, कि सहरी में अल्लाह ने बड़ी असल बताने का मंशा कि खुजब लुगात दानी से कुरान फहमी नहीं जाती। हजरत अजीब ने हाजिर रजी अल्लाह तआला अन्हु लुगात दान थे, अरब थे, जानते थे। उन्होंने क्या किया, दो धागे ले लिए, एक सियाह एक सफेद, एक सियाह एक सफेद, दो धागे ले लिए, अलग किया सिरहाने तकिया के नीचे रख लिया। जब कुछ रात गुजर गई तो देखा कि दोनों धागा आपस में अलग अलग नजर आते नहीं है, देखा अभी दोनों धागों का इंतजार नहीं हो रहा, सिया की सुबह भी दोनों नजर नहीं आ रहे, दोनों की तरह एक खजूर खाली पानी पी, फिर मशगूल हो गए इबादत में, कुछ पढ़ने में मशगूल हो गए। फिर कुछ देर के बाद कुछ देखा, अभी तक दोनों की तरह नजर आ रहे, फिर उसके बाद अब देखा कुछ देर के बाद के हाँ सिया सफेद धागा है, सिया सफेद धागा नजर आया, तब छोड़ दिया कुछ नहीं कर। देखिए ये अमल अल्लाह के नबी के सामने अल्लाह साहिब करना है, फजर की नमाज अदा हुई, आपने आवाज दी, आईने अजीब ने हाजिम, अजीब ने हाजिम कहाँ गई, खड़े होते हैं, हाँ अदा या रसूल अल्लाह, रसूल मैं हूँ, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपने मुस्कुरा कर फरमाया अदीब न हादिम इन्ना विसादतक अलीम, तुम्हारा तकिया तुम्हारा नंबर चौड़ा है। फरमाया सुनो, जब तुमने इस आयत के कलिमा से समझा भी हत्ता यतबयन लकुम अल-खैतुल अबयद वल-खैतुल अस्वद, इससे तुमने धागा समझ लिया है, वो धागा मुराद नहीं गई, वो आसमान की धारी मुराद, एक सिया धारी है, एक सफेद धारी है, सिया धारी जो मशरिक और मगरिब को होती है, सफेद धारी जो जनूब और शुमाल को होती है। वरना ये मुराद क्योंकि मालूम हुआ कि कुरान करीम को समझने के लिए उस्ताद के पास आना, मुअज्जिन के पास आना आना पड़ता है, मुअज्जिन कुरान करीम को सिखाता है कैसे पढ़ोगे, अगर मुअज्जिन ना सिखाए तो जो है जैसे करे नमाज आज अल्हम्दुलिल्लाह इन मुअज्जिन की मेहनत का नतीजा है कि हमारे छोटे छोटे बच्चे कुरान करीम सही पढ़ रहे हैं। मतलब शुरू का हाल ऐसा था कि कुरान करीम जब वो पढ़ते थे तो अजीब तरह की बात पैदा हो जाती थी। खुद मेरा मुशाहिदा थी, एक गांव में जाना हुआ, बिहार के गांव में जाना हुआ,
उस वक्त पुराने लोग थे, पुराने पढ़ रहे थे, बिना न आयत की तमीज न हमदा की तमीज मालूम ये हुआ कि यहां पढ़ाने वाले से अब अल्हम्दुलिल्लाह उन्हीं के गांव में छोटे छोटे बच्चे इस तरह कुरान करीम पढ़ रहे हैं, जो खुश हो जाए, जो खुश हो जाए। यही है, आप देखिए कि आज लोग ये समझते हैं कि गुजरात से कुरान करीम किस लिए खोली थी और बड़ा नाम आता फला जगह फला जगह फला, ये तो बात की बात है। वरना सन 1984 को मैं गया था, 1984 को मैं वहां गया था, मैंने कुरान सुना तो कुरान पढ़ना सही, वो तो बाद में बना दिया। यहां से वर्मा के राम गए, कुर्राए हर कुर्राह लाख गए, तुम से फन गए बराबर। तो ये है कुरान करीम की तिलावत, किताब आप कुरान करीम को सिखाते, कुरान करीम को पढ़ाते हैं, वह हिकमा इसके अंदर क्या क्या हिकमतें हैं, अल्लाह ताला की हिकमतों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाते हैं। अल्लाह ने आपको दुनिया में माली बना कर देखा है, इसलिए आप कौन को सिखाते, एक एक चीज सिखाते हैं, उठना कैसे है, सोना कैसे है, जागना कैसे, खाना कैसे है, हर एक चीज की आप सवाल उठाएंगे। चुनाव जी एक खाना का एक नौमर बच्चे भी, नौमर बच्चों ने आपके साथ खाना शुरू किया, एक ही तरह का खाना था तो कभी इधर हाथ डाल रहा है, कभी उधर हाथ डाल रहा है, इस बच्चों का तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका हाथ पकड़ लिया, फरमा प्यारे इस कमी क्या है, एक तरफ से अपने सामने से खाओ, अपने सामने से खाओ, तो अपने सामने से खाना शुरू कर, दूसरी जगह दावत की वहां भी शरीक हो गए, तो वहां खजूरे हैं, खजूरे आपके सामने रखी हुई है, और हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ दावत है, खजूरे मुख्तलिफ किस्म की रखी हुई है, हजरत उलमा अच्छी तरह जानते हैं खजूर के मुख्तलिफ नाम होते हैं, मुख्तलिफ नाम होते हैं, एक खजूर वो है जिसको बुस कहा जाता है, जिसको गदरा खाया जाए, आधी खजूर कच्ची आधी खजूर कच्ची होती है, उसके बाद वो लतब कह जाता है, फिर वो लतब के बाद तमर कह जाता है, ये मकामात होते हैं। जब वो लतब पूरी पकी हुई खजूर है, रस से लबरेज है, ये है लतब, और वही खुश हो जाए तमर कह रहा है, मुख्तलिफ नाम होते हैं, जैसे इंसान के मुख्तलिफ नाम होते हैं, बच्चा जवान बूढ़ा, इसी तरीके से खजूरों के नाम, खजूरों के नाम है। एक इंसान हम और आप में एक है, कितनी हालतें गुजरती हैं हम पर, कितनी हालतें खजूरों पर गुजरती हैं, एक इंसान एक वक्त है कि माँ के पेट में, फिर माँ के पेट दुनिया से दुनिया में आता है, उस वक्त रजी कहला जाता है, जब दूध पीता बच्चा रजी कह जाता है, फिर दूध से फारिग हो जाए तो फकीर कह जाता है, उसके बाद फिर फतेह कह जाता है, पेशाब पेशाब इस तरह का नाम हो जाता है, इस तरह खजूरों के नाम मालूम ये हुआ। तो आप के सामने खजूरें रखी है, अनुकालिक की खजूरें रखी है, रुदब भी है और बुस भी है और तमर भी है, खजूर भी है। अब जो कि उस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि आपके सामने से कहो, इधर उधर ना हटना, अब जो कि खजूरें रखी है तो मुख्तलिफ खजूरें रखी है, अब वो उस वक्त भी एक तरह से खा रहे हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कायनात ने फरमाया कि बेटे अब देखो ये कहिए मजूर है, ये भी है, ये भी है, अब जो तुम्हारी पसंद हो खाओ, जो तुम्हारी पसंद हो उसको खा सकते। अब ये मुख्तलिफ चीजें दस्तरखान में रखी है, मुख्तलिफ चीजें श्रेणी में रखी है, तो उसको मुख्तलिफ हाथ लगा कर खा सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मार्गी में कायनात मालिम ने कायरा के मालिम बनेगा तो भेजा गया, जैसा कि मैंने हदीस अगर सामने रखी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फरमाया वही तफी को मुआय इतना दरमियान मालिम बना कर भेजा गया। अब मालिम मालिम ने कायरा वो सहाबा ही कह रहा जिनके तहजीब नाम की कोई चीज नहीं थी, कोई
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ने, आपकी तरबियत ने उन्हीं सहाबाए कराम को जिन पर बदबी कहा जाता था उनके लिए क्या बना दिया? तमद्दुन और तहजीब का उस्ताद पूरी कायनात के अंदर तहजीब सिखाई, तमद्दुन सिखाया, जिंदगी इस तरह गुजारनी है, खाना इस तरीके से है, पहनना इस तरीके से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत ने उनको ऐसा बर्तुंदन बना दिया था कि लोग उनसे सीख रहे, उनसे सीख रहे। और सहाबाए किराम की जमात, ऐसी जमात अल्लाह ने आप तैयार कर दिया आपके सामने कि चश्मे फलक ने उसकी नजीर ना पहले देखी थी ना बाद। मैं सहाबाए आपके खाने का तरीका बता दिया, फरमाया दाहिने हाथ से खाया करो, दाहिने हाथ से पानी पिया करो। आज लोग क्या करते हैं, पानी खाना खा रहे हैं, बाएं हाथ से पानी पी रहे हैं, ऐसी तरीके से चाय पी रहे हैं, बाएं हाथ से नमकीन अवरटी और बाएं हाथ से पानी शुरू। ये तरीका हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ, आपकी तालीम के खिलाफ, या आपकी तालीम थी उसके खिलाफ है। खाना है दाहिने हाथ, पानी पीना है दाहिने हाथ, बाएं हाथ से नहीं पीना। इसीलिए आपने फरमाया अल्लाह के दर्शन होने दाहिने हाथ को खाने पीने के लिए बना, इस पर बर्दाश्त करने के लिए बनाया। तो आपने तरीका बता दिया, सामने से खाओ। हाँ, मुख्तलिफ चीज है जो चीज पसंद है तारीफ दी, खाने की तारीफ। फिर आपने तालीम दी, फरमाया कि जिसने खाना शुरू किया और बिस्मिल्लाह शुरू की, बिस्मिल्लाह शुरू किया, غفر له ما تقدم من ذنبه। खाना शुरू किया अल्लाह के नाम से, और जब खाना पूरा हो गया अल्लाह की तारीफ की, अल्हम्दुलिल्लाह الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين। तमाम तारीफ उस जात की गई जिसने हमें खाना खिलाया, इसमें हमें पानी पिलाया और हमें मुसलमान बनाया। ये तारीफ करो, दुआ कर दो, खास दुआ की तारीफ कि जब खाने से फारिग हो जाओ उसकी दुआ करो, उसकी उनकी रोजी पर क्या था फरमा, उनकी मकसद फरमा, उन पर रहमत नाजिल फरमा। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक एक चीज की तालीम दी। कोई सोना चाहता है, सोना कैसे हो? फरमाया कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यनाम अला शिफ्तिहि अयमन। के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आराम फरमाते, सोने के लिए बिस्तर पर तशरीफ लाते तो दाहिनी तरफ इसी तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ मुबारक को रखते थे, इस रुखसार के नीचे रख लिया था। तो तारीफ गरीबा करते थे, तालीम देती उस माली में गिरानी में कि जब सोया करो दाई तरफ। लोगों ने आज हम अमल करते हैं और करना चाहिए कि नबी अकरम कब सुबह कैसे सोते, क्या गरीब तारी था। इसीलिए जब हमने ये देखा, गैरों ने देखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तो रिसर्च करते थे, यहूद रिसर्च करते थे, ईसाई रिसर्च करते थे, दूसरे लोग रिसर्च करते थे, अगर आखिरी बात क्यों फरमाया आकाई रहमत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल क्यों फरमाया, अपने उम्मत को इस तरह की तालीम क्यों दी, क्या हिकमत है, क्या हिकमत थी? तो हिकमत में तलाश की, हिकमत ये तलाश की कि जब आदमी दाहिनी तरफ देखता है तो दिल मुअल्लफ रहता है, दिल बेदारी रहता है और कोई गफलत की नींद नहीं होती, उस हालत में सोया रहता है। फिर मुअज्जिन अज़ान पढ़ता है और मस्जिद के मीनार से अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद होती है तो दिल उसका इकरार करता है,
और मोमिन बेदार हो जाता है, बिस्तर छोड़ देता है, नमाज की तैयारी करता है, मस्जिद की रवा जमा होता है, और अगर बाई तरफ लेट जाए तो दिल भी काफिल हो जाता है, दिल भी काफिल हो जाता है। और अधिकता ने डॉक्टरों ने इस करने के बाद बताया, कहता आदमी बाई तरफ लेटता है और एक बार उनको जगा दिया जाता है तो दिल की धड़कन तेज हो जाती है, दिल की धड़कन तेज हो जाती है और उसे बीमारी पैदा हो जाती है, जिसको इख्तलाफ जतन किया जाता है, डॉक्टर ने कुछ और नाम दिया होगा, बयान के दिल की धड़कन की बीमारी पैदा हो जाती है। इसी तरीके से आदमी किस सो जाता है, किस सोने की वजह से कमजोरी लाइफ होती है, बीमारी लाइफ होती है, तो अगर सोता है इस तरह सोता है तो कमजोर आदमी सोता है, बीमार आदमी सोता है, तो बीमारी की मतलब बस। इसी तरीके से अगर कोई ऊंधा मुंह लेटता है, उल्टा लेटता है, तो आप सोता फरमा के इस तरह लेटा, इस तरह मत लेटा करो जिस तरह जहन्नमियों को जहन्नम में डाला जाए, इस तरह ऊंधे मुंह गिरा करके जहन्नमियों को जहन्नम में डाला जाएगा। तो आप रहमत محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سونے کا کیا طریقہ بتا دیا کہ سو کس طریقے سے آپ مادی میں تعلیم کر دینا، اس طرح سو گے تو جہنمیوں کا طرح سونا ہو جائے گا، اس طرح لیٹ لو گے تو بیماری پیدا ہو جائے گی، کتنے دار اسے لیٹ لو گے تو وہ کمزوری پیدا ہو جائے گی۔ ہاں ظاہر ہے کہ ایک کروڑ میں کبھی دشوار ہو جاتا ہے تو کروڑ بدل سکتے ہیں، करवट बदल नहीं किए फिर करवट बदल नहीं किए, करवट बदल दो कोई नहीं, लेकिन ऐसा नहीं कि कभी नेट नहीं पाई करवट में हुआ उसमें नींद आ गई तो लंबी अरे लंबी नींद उसी गलत में हो गई, तो यह दिल की क्या होती है, दिल के अंदर नहीं चाहिए, दिल की हर घर में कह दिया जाती है, और अंधाई तक लेटा हुआ होता है तो ये होता है। और रही बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते ही इसी तरह थे, लेकिन उसके बावजूद एक मौके पर उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, या रसूल अल्लाह इन्नक तनाम क़ब्ल अन तुकिम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फितर पढ़ने से पहले सो जाते थे, फितर पढ़ने से पहले सो जाते थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक था, रात को उठते थे, तहज्जुद पढ़ते थे, आखिर में फितर पढ़ते थे, جب آدمی آپ گزر جاتی تھی پھر آپ نے عبداللہ کے نام پاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بکتو ان بکتو بیت خالتی ان میمونۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے اپنی خالہ حضرت میمونہ کے پاس آپ گزاری، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہیں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خالہ ہیں، اور اس شوق سے مجھے دیکھنا ہے، مجھے سیکھنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح آرام فرماتے ہیں، کس طرح پھر رات کو آمن فرماتے ہیں، کب رات کو جاگتے ہیں، کتنی دیر تک جاگتے ہیں، کتنی دیر تک سوتے ہیں، یہ جاننے کے لیے اس شوق میں یہ نام کا آپ پڑھا کر آپ کے گھر میں سو جاتے ہیں، آپ کے گھر میں سو جاتے ہیں۔ فرماتے فلما انتصف الليل او بلغ منه او غسل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما ہو گئے، اب جو آدھی رات جب کچھ کموں میں گزر گئی تو آپ کھڑے ہو گئے، قاما آپ کھڑے اور ضرورت کے بشریہ سے فارغ ہو گئے، قاما الى سن معلق، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پرانی مشکیزہ جس میں پانی رکھا ہوا تھا رکھا ہوا تھا اس پر آپ چلے گئے اور پانی لیا، مسواک کی وضو کیا، پھر نماز نہ پڑھے، میں نے بھی ایسا ہی کیا جیسا کہ رسول حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز میں آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے، نماز میں آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے، لیکن کہتے ہیں جب دو ہی آدمی ہو، ایک امام ہو ایک مقتدی ہو، تو مقتدی کو کھڑے ہونا چاہیے دائیں طرف، امام کو بائیں طرف، لیکن حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو معلوم نہیں تھا
बाई तरफ खड़े हो गए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका कान पकड़कर दाई तरफ न कर देखा। तो क्या आपने तालीम दे दी उस मालिक ने कायनात ने ये तालीम दे दी कि अगर तन्हा हो तन्हा होने की सूरत में मुहतदी दाई तरफ खड़े होंगे बाई तरफ खड़े होंगे आपने तालीम दी। तो यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान माने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी बुरजतु फीकुम मुअल्लिमा मैं तुम्हारे दरमियान मुअल्लिम बना कर भेजा दिया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने का तरीका बता दिया, खाने का तरीका बता दिया, जागने का तरीका बता दिया, नमाज का तरीका बता दिया। एक एक चीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बताया। इसीलिए आपने फरमाया बुरजतु फीकुम मुअल्लिमा मैं तुम्हारे दरमियान मुअल्लिम बना कर भेजा। तो मुअल्लिम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात मालिक ने कायनात थे कि आप कोई अलग मालिक बना कर दे। अब जो बात यह है कि नबी की शान ही होती है कि नबी मालिक बनकर दुनिया में तशरीफ लाते हैं। नबी फिर नबी मालिक बनकर तशरीफ लाए, तमाम अंबिया इकराम दुनिया में तशरीफ लाए तो मालिक बनकर तशरीफ लाए। और जब नबी दुनिया में तशरीफ लाते गए तो ना उनसे बढ़कर कोई अकल होता है ना उनसे बढ़कर किसी के पास इल्म होता है। सबसे ज्यादा इल्म नबी के पास होता है, सदा अमल नबी के पास होती है, सदा फहम नबी के पास होती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिर जमा इसी एतबार से अल्लाह ने आपको सदा फल भी अता करता है, इसी तरीके से इल्म भी अता करता है, अखलाक भी अता करता है। तो फरमाया कि वो आप मालिक में कायनात मालिक में कायनात थे हर एक चीज इसे दूसरे को माँ कुछ कफी को जो होता दुनिया में अंदर आने लगा। मैं इसलिए भेजा किया हूँ मैं तुम्हारे अखलाक की तकदीर करूँ, अखलाक देता हूँ तुम्हारा अखलाक क्या है, आज हमारे अखलाक कैसे गिरे हुए हैं। लेकिन आप आए रंगत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुना फरमाया कि सबसे ज्यादा मोमिन कौन है, मोमिन कामिल कौन है, हमारी नकद पर मोमिन ईमान अहसन हो खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन कामिल हो गए ये सबसे ज्यादा बाखलाक सजदा बाखलाक है। इसीलिए जरूरत इस बात की है हम अपने अखलाक को दुरुस्त करें, हत्ता इंसान सीखने की कोशिश करें और माँ से रुजू करें और माँ के पास पहुंचे उनसे मालूम हासिल करें। रुजू किस तरह करें एक मौके पर हत्ता अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह बड़े मुहद्दिस थे और वक्त के बुखारी कहते थे और हफ्तंदा फितर को तो खाना कहा जाता है। एक मौके पर इमाम जा रहे हैं बयान करना, जब चलते हुए एक गांव आया कहा असर की नमाज पढ़ी, असर की नमाज पढ़ी और सलाम फेरने के बाद दुआ हुई और खड़े होकर कहा कि सुबह दो मिनट ठहर जाओ अनवर शाह कुछ कहना चाहता है, अनवर शाह कुछ कहना चाहता है। लोग बैठ गए कि देखो कौन है, अब लोगों को मालूम नहीं तो कौन है नाम को मालूम नहीं। तो लोगों ने बता दे ही हजरत है जो दारुल मिश्रबुल हदीस ने बड़े मौलाना ने चलो और तवज्जो से सुनिए। खड़े होकर बता दिया फरमाया कि सुबह सुनो वुज़ू के चार फराइज, वुज़ू के चार फराइज है, चेहरा धोना है तो पेशानी जान से बाल धोना से लेकर कान के नोसे लेकर छुट्टी के नीचे तक सर का धोना, फिर इसी तरीके से पेशानियों समय हाथ का धोना, फिर सर का मसा करना, इकदाई का मसा करना, फिर आपने फरमाया कि टखनों समय पाँव का धोना। आपने फरमाया कि चार फराइज याद कर लो, अगर इसमें कोई कमी रह गई तो नमाज दे। तो मालूम यह हुआ कि हजरत उलमाए किराम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चीजों को सीखा, हकीकत दूसरों को पहुंचाया। यही वजह है कि हजरत उलमाए किराम के लिए कहा जाता है इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया। तो उलमाए किराम हजरत अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वारिस होते हैं। लेकिन किस तरह अंबिया ने लोगों को तालीम दी सिखाया बता रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबिया इकराम के वरासा और हजरत उलमा इकराम को बताया बनाया और उलमा इकराम उसी तरह दावत दे रहे हैं, तालीम दे रहे हैं, तरबियत कर रहे हैं जिस तरह हजरत अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस फरीजा को अंजाम दिया है। दुआ में क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत इन उलमा इकराम की मेहनत को कबूल फरमाए, इन हजरात के अमल में इखलास नसीब फरमाए, अल्लाह ताला तालीम को आम और काम फरमाए, बच्चों को सीखने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, शौक़ अता फरमाए।
فاطمه زهره الحمد لله رب العالمين.